अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। तो आज बहुत खुशखबरी की बात है। हमारी मानो है ना, प्यारी सी मानो है ना, प्यारी सी मानो। इसके हो गया बेबीज। किधर है भाई बेबीज? ऊपर है, ऊपर है बेबीज। किधर है? हैं किधर है बेबी? आपको तुम गए लेके आ जरा। क्या हुआ? कुछ नहीं दिखा। क्या दिखाऊं? छोड़ दो। ऐसे तो देखिए, कैसे देखें। सोचा चलो ये कैसे है क्या? इनका नाम पता है क्या रखे? इन दो बेबी इसका सही तरह देखिए आप, सही दिखाता हूँ। इसके ना थोड़ा बड़ा, ये देखिए गाइस। वो टेबल के नीचे जो शूज पड़े हुए हैं ना, उसके अंदर एक सॉक्स पड़ा, वो दे दो ऊपर। जल्दी से दे, मम्मा ने डालना है। गाइस देखिए, यान छोड़ दो यान। बस छोड़ दिया। तो गाइस ये है बिल्ली के। क्या हुआ? और ये है हमारी मानो जी। इधर इधर किधर भाग लिए हैं? मैंने तुझे कुछ करना है? मनु क्यों वो? क्यों वो? मानो के बच्चे नहीं क्या? मनु, हाँ गाइस, इसका भी बताएं क्या नाम रखे? इसको हम मानो ही कहते हैं। इसका मानो नाम है, कोई अच्छा सा नाम बताएं। मानो को कोई अच्छा सा नाम बताए। क्या हुआ? हैं? मानो तूने हल्की क्यों जा रही है? तू छुरी कितनी तेज? चलो गाइस, आपको ये भी दिखा देते हैं। चल जा। चलो सही है। छोड़ दे गाइस। देखो, ओए टूट जाती है। लेके आ। तू स्टार्ट वन स्टार्ट। चलती नहीं है साली। इधर पे गाइस आपको अभी मैं सिवा निकाल ये दिखाऊं। इसकी परसों तक ये खराब हो जाएगी। अब मेरी मेरी तो जिंदगी भर खराब नहीं होगी, क्योंकि वो मेटल की है। दिखा दूं? गाइस देखिए, अभी रियल सी है, जैसे रियल गाड़ी आ रही है। ऐसा लग क्या कैमरा में लग मैं करता हूं। अभी तो पीछे है लाल कर कितनी हो रही है। आराम से फुल रियलिस्टिक एनिमल होती है। मैंने को भी ऐसा लगता है रियल। गाइस ये इस
इस गाड़ी का नाम पता है लैम्बोर्गिनी। अब अपनी दिखाती हूँ इन गाड़ियों का आपको नाम पता है? इन गाड़ियों का कमाल तो अलग है। आपको इन सारी गाड़ियों का नाम नहीं पता होगा। ये लैम्बोर्गिनी, ये अभी अभी ये इन पांचों से सबसे तेज कार है पकानी। नाम क्या पता है? ये देखें गाइस, इन सबका नाम देखिएगा ये वाली कौन सी है, इसका पूरा दिखाना। ये कौन सी है जो सबको पता है? ये लैम्बोर्गिनी है। ये देखें ये वाली सारी क्या है? जोड़ दे। ये कौन सी है? ये वाली तो बहुत मुश्किल है। ये वाली हो सकती है। ये है वाइट ह्यूमन गाड़ी। इसका बहुत पैक हुआ है। ये देखें ये इस गाड़ी का नहीं वाइट ह्यूमन ही है, कुछ और है इसका। अब क्या सही गाड़ी है। और एक हो जा रही है, तू लेके आ। बाप हाँ। तुम लोग दे दे और देखने स्टूडियो बना दे। चल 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 आ जा आ जा। गाइस मेरी सबसे खतरनाक है। ओए यार तूने एक गाड़ी तो का यार ये पकड़ा दे। इनके तो ड्रामे नहीं खत्म होते यार। इधर आ बे, जाऊंगा पकड़ा दे। चल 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 यार बोलो एक गिलास पानी मिलाएं। क्या? मैं ब्लॉग में हूँ। फिर तो कहते कि मुझे ब्लॉग में ले ले। गाइस एक साथ हम लोग सारी गाड़ियों को साथ कर सकते हैं। साथ गाइस ये देख रहे हैं यार क्या कर रहे हैं फिर मुझे। ये बात ये देख इसको आगे सारी रिकॉर्ड गाइस ब्लॉग का एंड कर दूं। जी बस एक दो की दोबारा ड्रिफ्ट दिखा दो। हाँ इस एक और ड्रिफ्ट है देख। तो गाइस ब्लॉग को एंड करते हैं। और आई होप आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके जाना।